जय साईं राम, नमस्कार। मैं ब्रिजमोहन सूरी स्वागत करता हूँ आपका अपने इस चैनल में। आज हम बात करने वाले हैं खांसी में यदि आप तुलसी का प्रयोग करें तो आपको बहुत लाभ होगा। यदि आपको खांसी है तो आप खांसी में तुलसी का प्रयोग करें, बहुत ज़्यादा लाभ होगा। 5 ग्राम तुलसी का रस ले लीजिए। 5 ग्राम तुलसी का रस, 5 ग्राम आप ले लें शहद, 5 ग्राम शहद, और उससे आधा यानी 2.5 ग्राम ले लें अदरक का रस। ये तीनों को मिला लें। यानी यदि मैं आपको सिंपल भाषा में बताऊं तो आप आधा चम्मच तुलसी का रस ले लें, 1 चम्मच शहद ले लें, और फिर उसमें छोटा सा चम्मच जो होता है वो लेना है, और 1/4 अदरक का रस ले लें। इन सब को मिला लें और उसका सेवन कर लें तो आप देखेंगे कि आपको खांसी में बहुत आराम मिला। ये प्लास्टिक का चम्मच की बात कर रहा हूँ। यदि आप टीस्पून लेते हैं जो आपके घर में होता है तो वो फिर आप 1/4 जो है तुलसी का रस लीजिए, आधा चम्मच जो है शहद लीजिए, और 1/4 से भी आधा अदरक का रस लीजिए। इन तीनों को मिक्स करके धीरे धीरे चाटिए। ऊपर से गुनगुना पानी ज़रूरत है तो पीजिए, वरना मत पीजिए। आप देखेंगे आपको खांसी में बहुत राहत मिलेगी। यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया कर दीजिए, क्योंकि आने वाले समय में हम बहुत सारी जानकारियाँ आपके लिए लाने वाले हैं। और यदि आप मुझसे सवाल करना चाहते हैं या जन्म पत्री दिखाना चाहते हैं तो कृपया व्हाट्सएप कीजिए, लिख कर कीजिए, फ़ोन मत कीजिए, क्योंकि फ़ोन यहाँ कोई नहीं उठाता है। साईं राम।